हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को माँ की रसोई में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को मसाला वाला गुड़ बना के दिखाऊंगी। फ्रेंड, इसका नाम है गुड़। तो फ्रेंड, इसमें काफ़ी सारे गुण पाए जाते हैं, इसलिए मैं आज आप सभी को इसका एक अच्छी सी मिठाई कह लो या आप इसका कुछ लड्डू कह लो, कुछ भी कह सकते हो। फ्रेंड, ये ले लिया फ्रेंड मैंने 250 ग्राम गुड़, और इसको क्या करूँगी मैं चाकू की मदद से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेती हूँ। इस तरीके से लगभग मैंने ये काट लिया है। और ये है फ्रेंड्स कच्ची वाली मूंगफली। ये लिया मैंने 250 ग्राम ही मूंगफली लिया कच्ची वाली। इसको क्या करूँगी मैं फ्राई करूँगी। एक गैस पे रख दिया मैंने कढ़ाई, अब उसको गैस को चालू कर दिया है और इसमें डालूँगी मैं कच्ची वाली मूंगफली और इसको लगातार चलाते हुए भूंजूँगी। फ्रेंड, बिल्कुल नॉर्मल गैस पे भूंजना है मुझे, इस तरीके से चलाते हुए। ये लगभग फ्रेंड्स मेरी मूंगफलियाँ भुन चुकी हैं। देखो इस तरीके से फटना स्टार्ट हो जाती है, मूंगफलियाँ भुन जाती हैं। तो ये देखो आपको मैं दिखा रही हूँ, ये पक चुकी है। फ्रेंड, मैंने एक बाउल में इसको निकाल लिया। अब ये लिया है फ्रेंड्स मैंने गोले का बुरादा। अगर आप सभी गोले का बुरादा नहीं लेना चाहते हो तो वो कच्चा वाला नारियल होता है ना, तो उसको भी घिस के डाल सकते हो और इस तरीके से उसको फ्राई कर सकते हो। इसका हल्का सा कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। फ्रेंड, ये देखो हमारा ये गोले का बुरादा भी भुन गया है। इस तरीके से अब इसको भी निकाल लूँगी। और फ्रेंड्स, ये लिया मैंने सौंफ, और ये लिया है मैंने 2 चम्मच लिया सौंफ, और 2 ही चम्मच लिया है मैंने सफ़ेद वाले तिल। इनको भी मैं भूंज लूँगी। ये भी फ्रेंड्स मेरे तिल ये चटकने लग गए हैं, तो ये भी मेरे भूंज गए हैं। इनको भी एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। अब ये फ्रेंड्स जो मैंने मूंगफलियाँ भूंज के रखी, उनको क्या करूँगी मैं एक मिक्सी के बाउल में डाला और इसको क्या करूँगी मैं मिक्सी में चला लूँगी। ये फ्रेंड्स मैंने चला लिया। देखो इस तरीके का मुझे इसका पाउडर बनाना है, मतलब दरदरा सा रखना है फ्रेंड्स, इसका बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना। इस तरीके से ये लगभग मैंने सब मूंगफली पीस लिए। अब गैस पे रखी मैंने कढ़ाई, अब उसमें डाल दिया है 1 चम्मच भर के देसी घी। फ्रेंड, ये मैंने देसी घी मेरा गर्म हो चुका था, तो इसमें मैंने डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर और 2 चम्मच सौंठ का पाउडर और 1 बड़ा चम्मच काली मिर्च। फ्रेंड, क्या करूँगी मैं इनको भूंजूँगी। इस तरीके से चलाते हुए इनको भूंजना है। बिल्कुल बंद कर देंगे जब हमारा गर्म हो जाएगा, तो क्योंकि मसाले जल जाएंगे। अब इसी स्टेज पे डालना है फ्रेंड मुझे गुड़, कटा हुआ गुड़ डालना है और गैस को कर देना है ऑन, और इसको बिल्कुल धीरे धीरे करके हमें मसालों के साथ में इनको मिक्स करना है। अब फ्रेंड मैं क्या करूँगी, इसी स्टेज पे मुझे डालना है 2 चम्मच पानी। फ्रेंड, इस पानी से डालने से क्या होगा, हमारा गुड़ टाइट नहीं पड़ेगा। जब हम लड्डू बनाएंगे, मिठाई बनाते हैं ना, जब फ्रेंड्स वो काफ़ी टाइट गुड़ पड़ जाता है, तो इसके कारण पानी नहीं डालते हैं ना, तब वो टाइट पड़ता है। अब इस तरीके से मेरे चाशनी ये बन चुकी है, मतलब अभी गुड़ मेरे पूरी तरह से पिघला नहीं है। उससे पहले ही मैं सामान डालना स्टार्ट कर देती हूँ। ये डाल दिया मैंने भुना हुआ तिल और सौंफ। इसको कर देती हूँ फ्रेंड्स मैं मिक्स। अब ये मेरा मिक्स हो चुका है। अब ये मैंने डाल दिया कच्ची मूंगफली का जो मैंने दरदरा सा वो बनाया था फ्रेंड, उसको अब ये क्या करूँगी मैं इसको भी मिक्स कर दूँगी। इस तरीके से चलाते हुए इसको कर देती हूँ मैं मिक्स। ये लगभग फ्रेंड मेरा मिक्स हो चुका है, ये देखो। अब मैं और अगला जो फ्रेंड वो क्या किया मैंने गोले का बुरादा भी भून के रखा था, उसको भी इसमें ऐड कर दूंगी और इसको कर दूंगी फ्रेंड मैं मिक्स। फ्रेंड, यकीन मानो आप 1 गिलास दूध और 1 लड्डू या आप 1 बर्फ़ी बनाओ तो उसके साथ खाओ, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है फ्रेंड। बिल्कुल आपको जुकाम ठंडी बिल्कुल नहीं लगेगी, आपको छू भी नहीं पाएगी। फ्रेंड, अब ये मेरा अच्छे से मिक्स हो चुका है। फ्रेंड, अब मैंने क्या किया, एक प्लेट ली, उसके ऊपर मैंने देसी घी का लगा लिया है। ये देसी घी लगा लिया फ्रेंड। अब ये मेरा जो मैंने ये सब कुछ मिक्स करा हुआ रखा फ्रेंड, इसको क्या करूँगी मैं इस प्लेट में निकाल लूँगी और इसको अच्छे से सेट कर दूँगी।
ये फ्रेंड मैंने इस तरीके से, ये चिपक रहा था तो चम्मच पे घी लगाया और इस तरीके से इसको दबा लूँगी और इसको एक अच्छे से प्लेट के ऊपर फैला लेती हूँ इस तरीके से। और फ्रेंड ये मैंने देखो बिल्कुल चिकना कर लिया है। अब इसको 5 मिनट के करीब इसको मैं छोड़ दूँगी, तो इस तरीके से ये जम के बिल्कुल रेडी हो जाता है। और फ्रेंड अब इसको आपके मन चाहे शेप में काट सकते हो, आप लड्डू भी बना सकते हो इसका, आपको जो पसंद है आप उस तरीके से कर सकते हो फ्रेंड। अब क्या करूँगी फ्रेंड, मैं इसको आपको एक प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ इस तरीके से। फ्रेंड अगर आप सभी को मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड, और एक मसाले वाले गुड़ के लिए फ्रेंड एक लाइक तो ज़रूर करना। और मैं आप सभी को इसी तरह की अच्छी न्यू रेसिपी लाती रहूँगी फ्रेंड। ये देखो बिल्कुल कितने अच्छे पीस निकले हैं फ्रेंड। और आप सभी को बाय बाय फ्रेंड, मिलती हूँ आप सभी को मैं नेक्स्ट रेसिपी में।